أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين والعن الدائم على أعدائهم إلى قيام يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون وإذا أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون صدق الله العلي العظيم. خب یہ آیات قوم بنی اسرائیل کے سلسلے میں وہ میثاق وہ عہد کہ جو قوم بنی اسرائیل سے لیا گیا تقریباً 9 یا 10 عہد و پیمان کو اس آیت میں ذکر کیا. آیت نمبر 83 میں ہماری گفتگو چل رہی تھی اور یہ چند عہد و پیمان جو بنی اسرائیل سے لیے گئے تھے اور وہ بنی اسرائیل کے جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے یہودی تھے, یہ آیات ان سے مخاطب ہے. اور یہ عہد و پیمان ان سے لیے گئے, اس کے بعد قرآن یہ کہتا ہے کہ ثم تولیتم الا قلیلا منکم, خب تولیتم اور وانتم معرضون یہ تقریباً ایک ہی معنی کے لیے استعمال ہوتے ہیں, تولیتم اور اعراض. تولیتم یعنی پیٹ کرنا, اعراض یعنی روگردانی کرنا, تو یہ تقریباً ایک ہی معنی کے لیے استعمال ہوتا ہے کہ خداوند متعال اس آیت میں یوں ارشاد فرما رہا ہے کہ ہم نے تم سے یعنی قوم بنی اسرائیل سے یہ عہد و پیمان لیا, اس کے بعد تم لوگوں نے ان احکام اس عہد و پیمان سے پیٹ پھیر دی, ثم تولیتم الا قلیل منکم, خب الا قلیلا منکم یعنی ایک سیکنڈ, کہ یہ آیت یعنی الا ثم تولیتم کہ تم لوگوں نے منہ پھیر لیا, ظاہر آیت کیا بیان کر رہی ہے؟ ظاہر آیت یہ بیان کر رہی ہے کہ جن سے عہد و پیمان لیا تھا, نہ یہ کہ وہ قوم بنی اسرائیل جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھے, اگرچہ ضمنی طور پر وہ بھی شامل ہیں, وہ بھی مخاطب ہیں ان قرآن کی آیات اور اس میثاق کے. کیوں؟ اس لیے کہ توجہ کریں کہ یہ قوم بنی اسرائیل بھی یہودی قوم تھی, وہی توریت کو ماننے والی تھی, تو حضرت موسیٰ کے
फॉलोअर्स थे, लिहाजा जब हज़रत मूसा ने अपनी कौम से इन चीज़ों के अहद पैमान लिए तो इसका मतलब ये है कि अब हज़रत मूसा के बाद ये सिलसिला जहाँ तक चलता रहेगा, ये अहद पैमान सबको शामिल है। तवज्जो फरमाए आपने, जैसे मिसाल के तौर पर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर अपने असहाब से अगर कोई अहद पैमान लेते हैं तो मालूम है कि ये अहद पैमान फ़कत रसूल के असहाब के साथ मखसूस नहीं रहेंगे, बल्कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद असहाब आइमा और उसके बाद के ज़माने में आने वाले तमाम शियों के लिए वो अहद पैमान रहेंगे। तो ज़ाहिर आयत क्या है? ज़ाहिर आयत ये है कि ये अहद पैमान जो कौम बनी इसराइल से लिए थे और उसके बाद क़ुरान ये कह रहा है कि सुम्मा तवल्लैतुम, उसके बाद तुम लोगों ने मुंह फेर लिया, तो ज़ाहिर ये है कि ये वही कौम बनी इसराइल जो हठधर्म थी, लजबाज और ज़िद्दी थी, नाफरमान कौम थी, उन्हीं के बारे में जैसा कि पहले भी जिक्र हुआ आयात शरीफा में, तो ये आयत भी ज़ाहिरन उन्हीं के बारे में है, यानि तुम्हारे आबा अजदाद। अगरचे जो बाज शान नुज़ूल है कि जो आगे वाली आयत जिसकी तरफ इशारा कर रही है वो इनके लिए भी है, यानि इनसे मुराद यानि वो यहूदी के जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में थे, कि जिसकी वजाहत आगे जाके बयान करेंगे। सुम्मा तवल्लैतुम, तुम कि फिर तुम लोगों ने मुंह फेर लिया, इल्ला क़लीलन मिनकुम, अब ये एक वाज़ह सी बात है कि हर कौम में कुछ अच्छे लोग होते हैं, कुछ नेक लोग होते हैं, फरमा बरदार होते हैं, खुदा की इताअत करते हैं और मुखालिफत और मासियत नहीं करते हैं, किसी हुक्म शरी में मुखालिफत नहीं करते हैं। यहाँ पर भी क़ुरान ये कह रहा है सुम्मा तवल्लैतुम इल्ला क़लीलन मिनकुम, मगर ये एक गुरोह कि जो गुरोह जो वो हिदायत याफ्ता था और हुक्म खुदा को अंजाम देने वाला था, वह अंतुम मुअरिज़ून, और तुम जो वो उससे एराज़ करने वाले हो। एराज़ का मतलब क्या होता है? एराज़ का मतलब भी मुंह फेरना होता है, रूगर्दानी करना होती है, किसी चीज़ को तर्क कर देना होता है, एराज़। खूब, अब यहाँ पर मैंने आपकी खिदमत में अर्ज़ किया कि या तो ये मुराद जो है वो कौम बनी इसराइल है दोनों, तवल्लैतुम से भी और वअंतुम मुअरिज़ून से भी, जैसा कि ज़ाहिर आयत ये बयान कर रही है, या मुमकिन है जो है वो ज़माने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बनी इसराइल हो, ये भी एक एहतमाल है, लेकिन बहसब ज़ाहिर जो है वो ख़िलाफ़ ज़ाहिर महसूस होता है, क्योंकि आयत जो है वो कौम बनी इसराइल को बयान कर रही है। और इस सूरत में वह अंतुम मुअरिज़ून, इन दोनों एहतमाल की बिना पर वह अंतुम मुअरिज़ून ये ताकीद हो जाएगा। ताकीद यानि क्योंकि दोनों एक ही माना को बयान कर रहा है, सुम्मा तवल्लैतुम व अंतुम मुअरिज़ून, एक ही चीज़ है, फिर तुमने मुंह फेर लिया, व अंतुम मुअरिज़ून, और तुम मुंह फेरने वाले हो, सही ना? तो ये जो है वो जैसा कि साहिब मजमूल बयान ने भी बयान किया कि ये ताकीद हो जाएगी ये दो दफ़े इसको बयान करना। एक एहतमाल ये है सुम्मा तवल्लैतुम से मुराद कौम बनी इसराइल हो जाए, व अंतुम मुअरिज़ून से मुराद जो है वो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने की हो जाए। ये भी एक एहतमाल हो सकता है। लेकिन जैसा कि आपकी खिदमत में अर्ज़ किया कि बहरहाल ये जो है वो कौम बनी इसराइल यानी इनके आबा अजदाद की तरफ इशारा, जो हज़रत मूसा और बाकी अंबिया
کے زمانے میں جنہوں نے حضرت عیسیٰ سے پہلے یا حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اذیت پہنچائی اور حکم خدا کی مخالفت کی. اب ایک نقطہ ممکن ہے قابل توجہ ہو کہ توجہ کریں کہ کیا کہا قرآن نے, الا قلیل منکم, مگر ایک ایک کم گروہ. اب یہ بات بھی مشاہدے کی بنا پر کہی جا سکتی ہے, اور قرآن نے بھی اس نقطے کی طرف اشارہ کیا ہے کہ بہرحال حق پر عمل کرنے والے اور مخلص اور دین پر عمل کرنے والے قلیل ہوا کرتے ہیں, ہمیشہ کم ہوا کرتے ہیں. خوب, کہ سورہ آل عمران آیت نمبر 199 میں اس نقطے کی طرف ظاہر اشارہ ہوا کہ قلیل منکم, یعنی تم میں سے کم افراد ہیں کہ جنہوں نے خدا کی نافرمانی نہیں کی, کہ سورہ آل عمران آیت نمبر 199 میں اس طرح اہل کتاب کے بارے میں آیت نازل ہوئی ہے. وَإِنَّ مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لمن يؤمن بالله وما انزل اليكم وما انزل اليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا اولئك لهم اجر عند ربهم ان الله سريع الحساب. کہ اہل کتاب میں سے بعض وہ ہیں کہ جو اللہ پر ایمان لے کر آئے, جو آپ پر کتاب نازل کی گئی, جو ان پر کتاب نازل کی گئی, اور اللہ کے سامنے خاضع اور خاشع ہیں, اور خدا کی آیات کو مختصر سے دنیاوی فائدے کے مقابلے میں بیچ نہیں دیا اللہ کی آیات کو, اور ان کے لیے جو وہ اللہ کے نزدیک اجر ہے, اور خدا نے متعال جلد جلدی حساب کرنے والا ہے. تو یہ بھی قرآن کی آیت جو اسی قلیل منکم کی طرف, یہ والی آیت سورہ آل عمران کی آیت نمبر 199 اشارہ کر رہی ہے. اگر اس میں قلیلن کے لفظ نہیں آیا ہے کہ کم افراد, یعنی کم افراد جو ایمان پر باقی رہنے والے یہ ایمان اور حق کو قبول کرنے والے, لیکن یہ اشارہ کریں کہ یہ آیت بھی کہ جو قلیل منکم ہیں, تم میں سے بعض افراد وہ جو ہے وہ ایمان لانے والے ہیں. یہ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 199 اس کی طرف بحث بظاہر اشارہ کر رہی ہے. خوب, یہاں پر اب ایک نقطہ بیان کر رہے ہیں, ظاہر تو بہت زیادہ نہیں ہے, لیکن سید الخوئی, سید محمد تقی الخوئی جو ہے وہ اپنی تفسیر میں اس طریقے سے بیان کرتے ہیں, وَأَنْتُمْ مُعْرِضُونَ, تاکید ہے. کس چیز پر تاکید ہے؟ کہ جو ان کی طبیعت ہے, جو ان کی طبیعت ہے, کیا ان کی طبیعت, کہ ان کی طبیعت ہے کہ حق اور حق سے روگردانی کرنے والے اور حق کے جو کہ ہمیشہ معاند اور دشمن اور مخالف رہے ہیں. یہ خوب, اس کے بعد کی آیت جو ہے آیت نمبر 84, وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ لَا تَسْفِكُونَ دِمَاءَكُمْ وَلَا تُخْرِجُونَ أَنفُسَكُمْ مِنْ دِيَارِكُمْ ثُمَّ أَقْرَرْتُمْ وَأَنتُمْ تَشْهَدُونَ. فرماتے ہیں کہ یہ بھی آیت سابقہ کے اوپر عطف ہے, قوم بنی اسرائیل کے عہد و پیمان کی طرف اشارہ ہے. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ, اور ہم نے تم سے میثاق کو عقد کیا. خوب توجہ کریں ایک نقطہ, کہ میثاقکم, وہ ممکن ہے کوئی آ کر کہے کہ یہاں پر میثاقکم سے مراد جو ہے وہ حضرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کی یہودی ہوں, اب یہ معنی نہیں رکھتا ہے. دو
वजूहात की बिना पर। एक वजह यह कि मीसा का बनी इसराइल ऊपर बयान हुआ है, उसी मीसा की तरफ इशारा है। दूसरी वजह यह है कि खूब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर ये ईमान नहीं रखते कि इनसे मीसा को अक्ज करें। मीसा खूब तवज्जो करें, जब ये कहा जाए कि हमने तुमसे अहद व पैमान लिया, तो हो वो जिनसे अहद व पैमान लिया और जो अहद व पैमान लेने वाला हो वो उसके सामने खाजी और खाशी और कबूल करने वाला हो। अब ये बनी इसराइल जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने के हैं, वो रसूल के ऊपर तो ईमान नहीं रखते हैं। तवज्जो फरमाया आपने, बस इस बिना के ऊपर मीसाक़कुम, ये जो मीसाक़कुम है, ये मीसाक़कुम वही बनी इसराइल की तरफ इशारा है, न कि इस ज़माने के बनी इसराइल। अगर इस ज़माने के भी बहरहाल शामिल है, किस उनमान से शामिल है, क्योंकि ये कौम हज़रत मूसा में से थी, ये तौरात को कबूल करने वाले थे, लिहाजा क्योंकि हज़रत मूसा के फॉलोअर्स थे तो ये भी ज़िमनी तौर पर शामिल है। लेकिन ये इशारा उसी हज़रत मूसा बेहसबे ज़ाहिर जो ज़ाहिर है, आयत यह है कि बेहसबे ज़ाहिर जो वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने के बनी इसराइल की तरफ इशारा है। وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ, और याद करो उस वक्त को कि जब हमने तुमसे मीसाक लिया। क्या मीसाक लिया? खूब, अब यहां पर जो ऊपर अहद पैमान थे, जो ऊपर के अहद पैमान थे वो क्या थे? एक, अल्लाह के अलावा किसी की इबादत ना करो, वालदेन के साथ एहसान करो, ज़िल-क़ुरबा के साथ एहसान करो, यतामा और मसाकीन के साथ एहसान करो, लोगों के साथ हुस्न सलूक से पेश आओ, नमाज को कायम करो और ज़कात अदा करो। आठ मीसाक ऊपर लिए और ये दो मीसाक और यहाँ पर बयान हुए हैं कि एक ये है कि ला तस्फिकुन दिमाअकुम, के तस्फिकु किसे कहते हैं? मीसाक का मतलब तो वाज़े है, अहद व पैमान, कि अगर से मीसाक को बयान कर किया जाता है कि मीसाक जो है वो अहद शदीद को बोलते हैं। अहद यानी वही वादा लेना किसी से, अहद लेना किसी से, मीसाक जो है वो शदीद अहद व पैमान को कहा जाता है, जिस तरह बयान किया गया। वैज़ अख़ज़ मीसाक़कुम ला तस्फिकुना, सफ़क सीन फे काफ, और ये आता है खून बहाने के लिए, बहाना। सफ का मतलब होता है बहाना, स्वाद बे सब, सब का मतलब होता है बहाना, सफ का मतलब भी जो वो बहाना है, यानी किसी चीज का बहा देना, ड्रेन कर देना। तो ये कहा कि क्या मीसा को अहद मीसा लिया है कि तुम अपना खून नहीं बहाओगे। अब यानी क्या मतलब तुम अपना खून नहीं बहाओगे, यानी क्या मतलब तुम अपना खून नहीं बहाओगे? अच्छा, ये लाइस पे कोना, लाए नाहिया है, मना कर रहा है, ला ला मना करने के लिए है। और ला तस्फिकुना दिमाअकुम यानी तुम अपना खून नहीं बहाओगे, यानी क्या मतलब तुम अपना खून नहीं बहाओगे? खूब, अपने आप को कतल, चूंकि यहां पर ये ला तस्फिकुना दिमाअकुम ये जो है वो किनाया और इशारा है। किस बात के लिए किनाया और इशारा है? यानी कतल नहीं करोगे, सफ के दिमाग यानी कत्ल नहीं करना, यानी तुम कत्ल नहीं करोगे। हो तुम कत्ल नहीं करोगे, किसको कत्ल नहीं करोगे? दिमाग को, अपने आप को कत्ल नहीं करोगे, ये मुराद है ना? ये मुराद नहीं है, बल्कि कुरान में जो है वो ये इस तरीके से जो है वो बयान होता है कि जब इंसान जो है वो हम अकीदा हो, एक कौम हो, एक कौम और एक हम अकीदा हो, तो
एक दूसरे को कत्ल करना या एक दूसरे को अजियत देना, तो ये कहा जाएगा कि तुम अपने आप को अजियत दे रहे हो, तुम अपने आप को जो है वो कत्ल कर रहे हो। तवज्जो फरमाते हैं, ये जो वो नफ्स वाहिदा की तरह होता है, एक इंसान की तरह होता है, जब वो उसका हम अकीदा हो। जैसे मिसाल के तौर पर कुरान में इस तरीके से ताबीर इस्तेमाल की जाती है, वला तलमिजु अनफुसकुम, के तुम जो है वो एक दूसरे के ऊपर बुरे अलकाबात, अपने आप को बुरे अलकाबात से मत पुकारो, याद करो पुकारो। मुराद ये कि ना कि मैं अपने आप को, बल्कि मुराद एक दूसरे को। ला तलमिजु अनफुसकुम, अपने आप को बुरे अलकाब से मत याद करो, मत पुकारो। तो खूब अपने आप को नहीं पुकारता इंसान, बल्कि मुराद के एक दूसरे को। या इस आयत का भी यही माना किया है, फैज़ा दखल तुम बुयूतन, पहले वाले आयत सूरह हुजरात की थी, दूसरे वाले आयत सूरह नूर की है। इज़ा दखल तुम बुयूतन बुयूतन फसल्लमु अला अनफुसिकुम, कि जब घर में दाखिल हो तो तुम अपने आप को सलाम करो। मुराद ये नहीं है ज़ाहिरन जो इन्होंने भी माना किया है सैयद मोहम्मद तकी अल-खुई ने, कि सल्लमु अला अनफुसिकुम यानी तुम एक दूसरे को सलाम करो, जब न कि अपने आप को सलाम करो। मुमकिन है कोई या इस आयत से ये भी माना ले कि अपने आप को सलाम करो, लेकिन ये कहते कि नहीं, ये जो वो सल्लमु अला अनफुसिकुम यानी एक दूसरे को सलाम करना, जब तुम घरों में दाखिल हो तो एक दूसरे को सलाम करो। ये आयत भी इसी तरीके से है कि ला तस्फिकूना दिमाअकुम, यानी तुम अपना खून ना बहाओ, यानी तुम एक दूसरे को कत्ल मत करो। तवज्जो फरमाया आपने, यानी बाज को, तुम में से बाज को कत्ल करे, ऐसा ना करो। ये एक माना है। बाज लोगों ने यूं माना किया है, अगर ये जो माना था ये जाहिर माना यही है, कुरान के जाहिरी माना यही है, लेकिन इसके मुकाबले में दो और माना किए गए हैं कि वो खिलाफ जाहिर है। एक माना ये है कि तुम जब उनको कत्ल करोगे तो वो तुमको कत्ल करेंगे, बस तुम्हारा कत्ल करना सबब बनेगा कि तुम खुद अपने आप को कत्ल कर रहे हो। तो जो फरमाया आपने, यानी अगर मिसाल के तौर जब एक कबीला दूसरे कबीले को जाकर कत्ल करेगा, जैसे इसके लिए आयत क्या है, क्या है वो कुरान की आयत, ला तुल्कु बे अईदीकुम इला तहलुका, कि अपने आप को हलाकत में ना डालो। ये शबी भाई आयत हो जाएगी, यानी किस तरह, यानी ये कि मिसाल के जब दो कबीले हैं, जब एक कबीले ने दूसरे कबीले पे हमला किया तो नतीजा क्या होगा, नतीजा ये होगा कि पहला कबीला दूसरे कबीले पे, फिर दूसरा कबीला फिर पहले कबीले पर दोबारा हमला करेगा, तो क्या कहा जाएगा कि भाई तुम अपने आप को हलाकत में मत डालो, तुम अपने आप को मारज कत्ल और जो वो अपने आप को ऐसे मकाम में मत डालो कि तुम्हें कत्ल किया जाए। वो अपने आप को कत्ल नहीं कर रहे, लेकिन दर हकीकत यही कहा जाएगा कि तुम सबब बने कि अपने आप को कत्ल कर रहे हो। यहाँ पर भी इसी तरीके से, क्योंकि ये दो गुरु की कहानी है कि जिसको आगे जाके बयान करते हैं, जो शान नुज़ूल यहाँ पे बयान हुआ है, तो ये जो है वो बाज़ लोगों ने इस तरीके से माना किया कि चूंकि तुम इनको कत्ल करोगे तो ये तुमको कत्ल करेंगे, तो ऐसा जैसे तुमने अपने आप को कत्ल किया, तो ला तस्फिकू न दिमाअकुम, ये जो वो दुरुस्त हो जाएगा कि तुम अपना खून मत बहाओ। और तीसरा माना ये कि मुराद ये है कि जो वो आयत जो को नहीं कर रही है कि तुम अपने आप को कत्ल ना करो, हकीकतन अपने आप को कत्ल ना करो, हकीकतन अपने आप को कत्ल ना करो, कि ये दोनों जो वो खिलाफ जाहिर है। पहला माना ही दुरुस्त है, खास तौर पर जो दूसरा टुकड़ा है कि ला तुखरिजूना इखराज है। इखराज यानी किसी को निकालना, खुरूज यानी खुद का निकल जाना। तो ये क्या आयत कह रही है, वला तुखरिजूना अनफुसकुम, तुम एक दूसरे को उनके अपने शहरों से, अपने मुल्कों से, अपने दियार से ना निकालो। तो खरीजूना आया है, नहीं तखरुजूना नहीं आया है, तखरुजूना यानी तुम मत निकलो, मत निकालो अपने आप को। खुरूज है, एक दफा खुरूज होता है, एक दफा इखराज होता है।
خروج کس کو کہتے ہیں؟ نکلنے کو کہتے ہیں. اخراج کس کو کہتے ہیں؟ نکالنے کو کہتے ہیں. آیت میں کیا ہے؟ لا تخرجون انفسکم, یعنی تم مت نکالو اپنے آپ کو, یعنی ایک دوسرے کو مت نکالو. بس جس طرح وہاں پر آیا کہ ایک دوسرے کو مت نکالو, لا تسفکون دماغوں میں بھی جو وہ ایک دوسرے کا خون مت بہاؤ. بس یہ دو اور مورد ہو گئے کہ جہاں پر جو ہے وہ نقض عہد کیا گیا, یعنی میثاق اور عہد کو توڑا گیا بنی اسرائیل کی جانب سے. خوب, بس کیا ہو گئی آیت؟ وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ لَا تَسْفِكُونَ دِمَاءَكُمْ, اپنا خون مت بہاؤ, یعنی ایک دوسرے کو قتل مت کرو. وَلَا تُخْرِجُونَ أَنفُسَكُمْ, اور ایک دوسرے کو دیار سے ان کی زمین سے مت نکالو, شہر سے, گاؤں سے, دیار سے, زمین سے مت نکالو. ثم اقررتم انتم, ثم اقررتم, یعنی ثم اقررتم کا مطلب کیا ہو جائے گا؟ یعنی تم نے اس کا اقرار کیا, تم نے اقرار کیا کہ تم اس کے ملتزم اور پابند رہو گے. ثم اقررتم وَأَنْتُمْ تَشْهَدُونَ, وَأَنْتُمْ تَشْهَدُونَ, وَأَنْتُمْ تَشْهَدُونَ, یہ کیا ہو جائے گا وَأَنْتُمْ تَشْهَدُونَ؟ اچھا, شہود کس کو کہتے ہیں؟ یہاں پر ایک سیکنڈ ٹھہریے گا, میں مجموع البیان کی عبارت آپ کی خدمت میں شہود کے لئے بیان کروں. شہود کا معنی خوب, شہود کا معنی کیا ہے جس کو علامہ طبرسی صاحب مجموع البیان اپنی تفسیر مجموع البیان میں کہتے ہیں کہ مشاہدے سے نکلائی ہے. شہود مشاہدہ, مشاہدہ کس کو کہتے ہیں؟ کسی چیز کا مشاہدہ کرنا, دیکھنا, انسان کے حضور میں کوئی چیز ہو. وَهُوَ الْإِخْبَارَ أَنِ شَيْءٍ بِمَا يَقُومُ مَقَامَ الْمُشَاهِدَةِ فِي الْمَعْرِفَةِ, یعنی جو ہے وہ کسی چیز کے بارے میں خبر دینا اس طریقے سے کہ جیسے تم اس کو معرفت میں مشاہدہ کرتے ہو. صحیح نا, جیسے تم اس کو مشاہدہ کرتے ہو. لہذا شہادت, جو شہادت دی جاتی ہے, اب وہاں پر بھی بحث, فقہ میں بھی ایک بحث کی جاتی ہے کہ جب قاضی کے پاس, جج کے پاس جب گواہی دی جاتی ہے تو ضروری ہے کہ گواہی وہ شخص گواہی دے کہ جس نے مشاہدہ کیا ہو. انسان فقط سنی ہوئی چیز کے اوپر, چاہے اس کو یقین ہی کیوں نہ ہو, اس پر گواہی درست نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اس کو شہادت نہیں کہتے ہیں. شہادت کے لیے کیا شرط ہے؟ شہادت کے لیے شرط یہ ہے کہ انسان کے مشاہدے میں وہ چیز, صحیح نا, مشاہدہ یعنی جس کو انسان نے دیکھا ہو. یہ شہادت کی جو کو اصلی معنی ہے. ممکن ہے بعض اوقات جو کہ ممکن ہے مجازی معنوں میں بھی استعمال ہو, تو یہ شہود کے, مشاہدے کے اصلی معنی ہیں. پس توجہ کریں, وَأَنْتُمْ تَشْهَدُونَ ثُمَّ أَقْرَرْتُمْ وَأَنْتُمْ تَشْهَدُونَ, کہ تم جو ہے وہ اقرار کرنے والے ہو اور تم جو ہے وہ گواہی دینے والے ہو. اب یہاں پر توجہ کریں, یہاں پر بھی یہ بیان کیا گیا کہ یہ وَأَنْتُمْ تَشْهَدُونَ یہی تاکید ہے. یہ وَأَنْتُمْ اقرار تم کے لئے, وَأَنْتُمْ تَشْهَدُونَ تاکید ہے. یہ
और ये भी एक एहतमाल जो बयान किया गया कि सुम्मा अकरर तुम से मुराद क्या हो जाएगा? सुम्मा अकरर तुम से मुराद हो जाएगा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के अंसार, और वह अंतुम तशहदून से मुराद जो है वो क्या हो जाएगा, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने के बनी इसराइल यानी यहूदी। ये भी एक एहतमाल बयान किया गया है। हो अब एक नुक्ता जो यहाँ पर काबिल तवज्जो है वो ये कि मुमकिन है जो है वो हम ये कहें कि चूंकि शहादत के लिए, शहादत के मफहूम में, शहादत के अल्फाज में क्या चीज़ छुपा हुआ है, मुशाहिदा। अब ये कौम बनी इसराइल तो मुशाहिदा, जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने के बनी इसराइल थे वो तो मुशाहिदा करने वाले नहीं थे, उनके पास तो किताबें तौरेत आई, मगर एक उन्होंने तौरेत में मुशाहिदा किया हो तो ये फिर एक अलग बात हो जाएगी। इस बिना पर भी ये एहतमाल बनाया जा सकता है, लेकिन एहतमाल है कवी यही है, शायद तहद जहूर यही है कि ये ताकीद के तौर पर जो वो कौम बनी इसराइल से ही ये आयत मुखातब है। बस खुलासा क्या हो गया इस आयत का, वह अखजना मीसाकुम, ये नवा और दसवां अहद पैमान जो कौम बनी इसराइल से लिया गया था, जिसको ये आयत नंबर 83 और 84 में बयान किया गया। 84 में दो मीसा को बयान किया कि एक दूसरे का खून मत बहाओ और एक दूसरे को कत्ल मत करो, एक दूसरे को अपने दियार से, अपने वतन से, अपनी जमीन से खारिज मत करो, और सुम्मा अकरर तुम तशहदून, और तुम जो है वो इकरार करने वाले हो दर हाले कि तुम शहादत देने वाले हो, गवाही देने वाले हो इस बात की। अब ये दोनों भी वो चीज़ें हैं कि जैसा कि आयत नंबर 83 में बयान किया कि इन्होंने नक्ज़ और तोड़ा है अहद व पैमान को जो इनसे लिया गया था, तो जो फरमाया आपने कि ये वो नक्ज़ और अहद है कि जिनसे लिया गया था ये भी उन्होंने तोड़ा है। अच्छा, यहाँ पर एक नुक्ता आपकी खिदमत में अर्ज करें, क्योंकि आयत नंबर 85 अब तवज्जो करें कि आयत नंबर 85 ये जो है ये आयत नंबर 85 में जो बयान है, आयत नंबर 85 में वो दर हकीकत ये रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में दो कबीले थे। दो कबीलों का नाम क्या था, एक था बनी कुरैज़ा और एक बनी नज़ीर, ये दो कबीले थे। कि तवज्जो करें, यहाँ पर मैं सिर्फ आपकी खिदमत में एक इब्तदाई तौर पर एक गुफ्तगू कर लूँ, इंशाल्लाह इसकी तफसील आने वाली गुफ्तगू में करेंगे। कि चार गुरु बन गए थे, यहूदियों के दो गुरु थे और मुशरिकीन और जो काफिर थे, जो अल्लाह और दीन को नहीं मानने वाले काफिर थे, उनके दो कबीले मशहूर और मारूफ थे, औस और खजरज। औस और खजरज ये मुशरिकीन में से थे, ये मुशरिकीन में से थे। यहूदियों के दो कबीले थे बनी कुरैज़ा और बनी नज़ीर, ये दो कबीले थे। तो जो करें किया आपने, इनमें से एक कबीला खिजरज के साथियों में से बन गया था, यानी यहूदियों का एक कबीला उन मुशरिकीन के साथियों में से एक बन गया था, और यहूदियों का दूसरा कबीला जो बनी कुरैज़ा मसलन था वो
एक और के साथ औस के साथ ज़ाहिरन जो है वो साथी बन गया था। तो ये चार अफराद से दो दो की पार्टी बन गई थी, दो दो की पार्टी बन गई थी। और ये जो अब आयत आ रही है आयत नंबर 85, ये उसी चीज़ की तरफ इशारा कर रही है कि सुम्मा अंतुम हा उलाई तक्तुलूना अनफुसकुम व तुखरिजूना फरीकन मिनकुम। अब ये चूँकि आयत जो वो ख़ुद एक तफसीली आयत है और तवील आयत है, तो इंशाल्लाह इसको आने वाली गुफ्तगू में इसको कंटिन्यू करेंगे। लेकिन ये है कि अगला हफ्ता जो हमारा होगा उसमें हमारा जो वो ये लेक्चर नहीं रहेगा, इतवार मंगल और जुमेरात ये ट्रैवलिंग की वजह से। इंशाल्लाह फिर उसके बाद वाला जो हफ्ता होगा उसमें आपको इत्तला दे दी जाएगी इंशाल्लाह। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।